आज हो गया रूटावेटर खराब। हेलो दोस्तों, सुबह जल्दी नहाकर सिर पर लगाया तेल, उसके बाद किया हेयर स्टाइल, फिर खाई दही के साथ रोटी, उसके बाद निकल पड़े स्कूल की तरफ। स्कूल में फोन अलाउड नहीं है इसलिए शॉट बना नहीं पाया। फिर मैंने बदले कपड़े, उसके बाद मैं चला गया आईटीआई। हम आईटीआई पहुंच गए थे, ये रहा आईटीआई का मेन गेट। फिर हम गए स्टाफ रूम में जाकर पता चला कि हमारे डॉक्यूमेंट ही पूरे नहीं है। फिर हम आईटीआई से घर की ओर निकल गए। घर पर जाकर पता चला कि रूटावेटर का बेरिंग टूट गया है, तो इसलिए हमने इसको खोला और देखा इसके अंदर बहुत मिट्टी जमी हुई थी। फिर मैंने ये गरारी निकाल दी और देखा बेरिंग सारा टूटा हुआ था। फिर इसमें से मिट्टी को साफ करके बेरिंग डाल दिया। इसके बाद नटों को बंद कर दिया। आज के लिए बस इतना ही। ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक एंड कमेंट करना।